अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू नासरल 92 यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज का जो साइफ़र है इसे अभी हमें डिटेक्ट करना है और 1 मिलियन टोकन हासिल करने हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो कोड है वो पूल है, POOL। पी लिखने के लिए आपने डैश डॉट देना है पहले, फिर 2 बार डैश, फिर डॉट देना है। ओ लिखने के लिए आपने 3 बार डैश देना है, फिर से ओ लिखने के लिए 3 बार डैश देना है और लास्ट में एल लिखने के लिए आपने डॉट, फिर डैश, फिर 2 बार डॉट देना है। तो अभी हम इस साइफ़र को डिटेक्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें डेली साइफ़र के सेक्शन में आना है और यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे ही मैंने साइफ़र पे क्लिक किया, यहाँ पे एक ऑप्शन आ चुका है। अभी हमें क्या करना है, पी लिखना है। पी लिखने के लिए हमें डॉट के लिए सिर्फ क्लिक करना है और 2 बार डैश के लिए प्रेस करना है, फिर डॉट देना है। तो पी आ चुका है। ओ लिखने के लिए हमें 3 बार प्रेस करना है। तो ये देखें, मैं 3 बार प्रेस कर रहा हूँ, लेकिन जल्दी जल्दी आपने छोड़ना है उसे। फिर से ओ लिखने के लिए मैं 3 बार प्रेस करूँगा तो ओ आ जाएगा। अभी हमें एल लिखने के लिए डॉट डैश डॉट डॉट देना है। तो इसके लिए क्लिक करें, फिर थोड़ा प्रेस करें, फिर डॉट करें, फिर डॉट दें, तो ओ एल आ चुका है। तो मतलब पूल हो चुका है और हमारा आज का जो साइफ़र ये डिटेक्ट हो चुका है। हमें 1 मिलियन टोकन यहाँ से मिल चुके हैं। आपने इसी तरह इसमें से 1 मिलियन टोकन हासिल करने डेली साइफ़र यूज़ करके। तो फ्रेंड्स, और डेली अर्न के सेक्शन में आकर आपने डेली वाला रिवार्ड भी लाजमी क्लेम करना है और डेली आपने यहाँ पे टैप करके जितनी भी आपकी माइनिंग हो सके वो भी लाजमी करनी है। तो इसके अलावा फ्रेंड्स, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 2 और बोट की लिंक रखी है, आपने उनको भी ज्वाइन करना है। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें ताकि जो भी नई वीडियो मैं अपलोड करूँ वो लाजमी से आपको मिल सके।